हाय एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ बिहार का बहुत ही फेमस दाल सागा। देखिए, उड़द की दाल और बथुआ के साग से बहुत ही टेस्टी दाल बनके तैयार हो जाता है। देखिए, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। एक बार आप लोग ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। अगर आपके पास बथुआ का साग ना हो तो पालक से भी ये दाल बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बथुआ का साग ले लिया है। अब ये भी खेत से तोड़ के लाई हूँ, बिल्कुल ताज़ा है, फ्रेश है। देखिए, चलिए अब हम इसे कट कर लेंगे। कट करके धो लेंगे बिल्कुल साफ से। इसमें बहुत सारे धूल कर रहते हैं और दाल के अंदर किन किन ना जाए, इसलिए अच्छे से साग को धो लेंगे। 2-3 पानी अच्छे से धो के तैयार कर लेंगे। चलिए अब हम इसे धो के तैयार कर लेते हैं। देखिए, यहाँ पे साग को धो के रख ली हूँ, बिल्कुल अच्छे से धो ली हूँ। देखिए, 2-3 बार अच्छे से धो के रख ली हूँ। देखिए, यहाँ पे मैंने दाल बनाने के लिए उड़द की दाल और थोड़ी सी मूंग की दाल ले ली है। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है उड़द की दाल में। ये वाला दाल बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। देखिए, अब हम इसे बिल्कुल अच्छे से धो लेंगे। देखिए, धो के रख ली हूँ। चलिए अब हम इसे कुकर में ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा पानी रखेंगे 2 कप के बराबर। अब हम इसमें दाल को डाल देंगे। देखिए, दाल को मैं डाल ली हूँ बिल्कुल अच्छे से। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल लीजिए। यहाँ पे मैं स्वाद के अनुसार नमक डाल ली हूँ। इसमें हम मसाले का यूज नहीं करेंगे, ज़्यादा तीखा नहीं रखना है, इसलिए इसमें 1 मिर्ची और थोड़ी सी लहसुन ली है, अदरक लिया है थोड़ा सा। अब हम इसे बिल्कुल अच्छे से पीस के दाल में ऐड कर देंगे। देखिए, अब हम साग को ऐड कर देते हैं। जो साग हमने कट करके रखा था उसे डाल लेना है दाल में। देखिए, साग को डाल ली हूँ। बहुत ही टेस्टी दाल बन के तैयार होता है। बिना प्याज और टमाटर डाले बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप लोग ज़रूर बना के ट्राई करें। चलिए अब हम इसमें हल्दी ऐड कर देते हैं। आधा छोटी चम्मच हल्दी डाल देती हूँ। देखिए, अब हम इसे बंद करके 2 से 3 सीटी लगवाएंगे, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। देखिए, 2 से 3 सीटी लगा और मैं गैस बंद कर दी हूँ। बहुत ही अच्छे से दाल बन के तैयार हो गया है, बिल्कुल झटपट से बन के तैयार हो जाता है और खाने में भी बहुत टेस्टी होता है और हेल्दी भी होता है। देखिए, कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। 10 से 15 मिनट में दाल बन के तैयार हो गया। बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है और खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें ये दाल सागा की रेसिपी। देखिए, कितना अच्छा गाढ़ा बन के तैयार हुआ है। बहुत ही सुंदर से बन के तैयार हो गया। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। अभी साग मिल रहा है, ठंडी की मौसम चल रहा है, तो आप लोग भी बना कर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा दाल सागा की रेसिपी। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी ज़रूर दबाएं।